अरे अरे मैया, तो चलो गार्ड उठे, उससे पहले उसका मेन चावल का लड्डू खा लेती हूँ। अरे अरे इसकी मैया का, ये लड्डू तो सारा गार्ड के ऊपर बिखर गया। अगर इसे पता चल गया तो लेने के देने पड़ जाएंगे। चलो जल्दी इसके ऊपर से इसे साफ कर देती हूँ। नहीं यार, ऐसे तो बहुत टाइम लग जाएगा, पर ऐसा क्या करूँ कुछ समझ नहीं आ रहा। चलो एक काम करती हूँ, इस प्लास्टिक के गिलास में गार्ड की चॉकलेट को काट कर गिलास में भर लेती हूँ। हाँ, अब ये पूरा भर चुका है। अब चॉकलेट को गिलास के चारों ओर लगा देती हूँ और अब इनमें ये चावल के लड्डू और कुछ कैंडियाँ इसमें रखकर ये क्रीम का स्प्रे अपनी सीक्रेट सुरंग में ले चलती हूँ। हाँ, अब चॉकलेट सूख चुकी है। चलो अब इसमें ये क्रीम भर देती हूँ। वाव यार, ये कितना अच्छा है। इस फोटो के लिए लाइक और सब्सक्राइब करो।